बच्चे को बार बार खांसी जुकाम हो रहा है और पेरेंट्स इसको हर बार मौसम से लिंक कर देते हैं। क्या ये हमारी सोच नॉर्मल है? बार बार खांसी जुकाम आना ये खाली वायरल इन्फेक्शन का ही लक्षण नहीं है, ये एलर्जी, अस्थमा, रिपीटेटिव इन्फेक्शंस और इम्यूनिटी लो होने की वजह से हो सकता है। हर बार खांसी जुकाम में एंटीबायोटिक यूज करने से इम्यूनिटी और कम हो जाती है। अगर बच्चे को एलर्जी और अस्थमा है तो उसके लिए प्रॉपर ट्रीटमेंट करवाएं। मैं डॉक्टर संजीव अरोड़ा, चाइल्ड स्पेशलिस्ट, मातृका हॉस्पिटल में ओपीडी सर्विसेज के लिए हर टाइम अवेलेबल हूँ।